दोस्तों ये है हमारा सीलिंग फैन और ये काफ़ी आवाज़ कर रहा है और स्लो भी चल रहा है। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि इसमें क्या समस्या है और इसको हमें कैसे ठीक करना है। तो मैं आपको एक बार इसको चला के दिखाता हूँ और तो आपको पता चलेगा कि कितनी आवाज़ कर रहा है। तो ये देखिए, जैसे मैं इसको ऑन करता हूँ तो ये देखिए दोस्तों, ये कुछ ऐसी आवाज़ कर रहा है और चल भी रहा है स्लो स्लो। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसमें क्या समस्या है और इसको कैसे ठीक किया जाता है। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर दोस्तों मैं ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहूँगा। तो चलिए अब हम इसको ठीक करके देखते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमें पंखे का जो स्विच है उसको ऑफ़ करना है। उसके बाद हम जो इसमें काम करने वाले हैं वो है, हम इसका एक कैपेसिटर चेंज कर देंगे। ये रेटिंग आपको देख के लाना है। जो सीलिंग फ़ैन आता है आपका 3 फीट से जो 4 फीट के करीब का जो सीलिंग फ़ैन आता है, उसको आपको इस रेटिंग का ये कैपेसिटर लगाना है। ये हैवेल्स कंपनी का है, लोकल कैपेसिटर आपको नहीं लगाना है। टिपकॉन कंपनी का आता है और हैवेल्स कंपनी का आता है, गिरिस का आता है, ऐसे किसी ब्रांड का ही आपको लगाना है, क्योंकि ये ज़्यादा दिन चलता है और परफॉर्मेंस भी इसकी अच्छी होती है। सबसे पहले हम इसको चेंज करते हैं, तो मैं दिखाता हूँ इसको कैसे चेंज किया जाता है। इसके लिए आपको किसी इलेक्ट्रीशियन वगैरह की ज़रूरत नहीं है। आपको इसको चेंज करने के लिए आपके पास जो टूल होने चाहिए, एक पिलास होना चाहिए, एक टेस्टर होना चाहिए और एक इलेक्ट्रिक पीवीसी टेप होनी चाहिए। इन टूल्स की मदद से आप इसको आसानी से घर पे ही चेंज कर सकते हैं, किसी इलेक्ट्रीशियन की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए इसको चेंज करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हम आ गए हैं, सीढ़ी लगा करके ऊपर आ गए हैं पंखे के पास। तो सबसे पहले आपको टेस्टर लगा के चेक कर लेना है कहीं इसमें करंट तो नहीं है। उसके बाद इसका ये कैप खोल लेना है इस तरह से। इसको आपको ऐसे कैप को ऊपर करके थोड़ा सा टाइट कर देना ताकि ये नीचे स्लाइड होकर ना आए। और यहाँ आप देख पा रहे हैं हमारा कैपेसिटर है, इसको आपको ऐसे खींच लेना है। ये हुक है इसके अंदर। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा कैपेसिटर है पुराना, ये टिपकॉन कंपनी का है। सेम कॉन्फ़िगरेशन है जो हम नया लेके आए हैं वो, और इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन है सेम है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इसके कनेक्शन हो रखे हैं, जहाँ से 2 तार इसके हैं। ये जो इसके कैपेसिटर के 2 तार हैं, आप इन दोनों पॉइंट में लगा दें जहाँ पहले से लगे हुए हैं। तो हम इनको चेंज करेंगे अभी और उसके बाद देखेंगे अगर इसकी आवाज़ ठीक हो गई और इसकी स्पीड बढ़ गई तो ठीक है, वरना तो फिर हम इसकी ग्रीसिंग करेंगे। तो अब हम इसको दोस्तों खोल लेते हैं। और आपको ये ध्यान रखना, जैसे रेड वाला सेंटर में, तो इसको आपको सेंटर में रखना। ग्रीन वाला हमारा ऊपर था तो हमें ऊपर रखना है। तो हमें इनको ऐसे निकाल लेना है, एक एक करके दोनों तार। ये देखिए हमने निकाल लिए हैं। और आपको सप्लाई बंद रख के करना है ये काम, कभी भी ऐसे चालू लाइन में ना करें। तो ये देख पा रहे हैं दोस्तों, हमने नया कैपेसिटर लगा लिया है और ये हमने कनेक्शन भी कर दिए हैं। अब जो रेड वाला है वो हमने इसके जो टर्मिनल का सेंटर वाला पॉइंट है उसमें लगा देंगे, ग्रीन वाला ऊपर वाले पॉइंट में लगा देंगे। तो चलिए पहले मैं इसको लगा लेता हूँ, उसके बाद हम इसको इसके अंदर प्लग कर देंगे। ये देखें, इस तरह होल्ड कर देंगे इसको, इसके अंदर होल्ड हो जाता है ये, और ये यहाँ पे रुका रहेगा। तो चलिए अब इसके मैं तार जोड़ देता हूँ। तो इस तरह से हमने इसके तार लगा लिए हैं। ये देखें, हमने रेड वाला नीचे में से निकाला था और ग्रीन वाला ऊपर वाले पॉइंट में से निकाला था, वहीं हमने वापस लगा दिए हैं। अब हम इसको चला के देखेंगे कि ये सही चल रहा है नहीं चल रहा। चलिए अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। मैं इसको ऑन कर देता हूँ और आप देख पा रहे हैं ये मैंने फुल पे कर रखा है। ऑन कर देता हूँ इसको मैं। और अब आप देख पा रहे हैं इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही। जो पहले बड़ी बेकार सी आवाज़ आ रही थी बिल्कुल नहीं आ रही, और इसकी स्पीड भी बढ़ गई है। तो दोस्तों इस पंखे में जो प्रॉब्लम थी वो थी इसकी कैपेसिटर की। कैपेसिटर ख़राब था और जैसे ही मैंने कैपेसिटर चेंज किया, आप देख रहे हैं इसकी स्पीड भी बढ़ गई और इसमें बिल्कुल भी आवाज़ भी नहीं आ रही है। तो इस तरह से अगर आपके घर पे भी पंखा आवाज़ करता हो या स्पीड कम हो गई हो, तो आपको सबसे पहले कैपेसिटर चेंज करके देखना है। उसके बाद ही पंखे को आपको मिस्त्री को दिखाना है। जैसे हमारा पंखा धीरे चलते आवाज़ करने लग जाता है, हम मिस्त्री बुला लेते हैं। मिस्त्री बोलता है इसमें ये ख़राब हो गया, वो ख़राब हो गया, ग्रीसिंग करना पड़ेगा। 250-300 रुपये हमसे आराम से ले लेता है। लेकिन ये हमें 50 रुपये का खाली कैपेसिटर चेंज किया है और ये अब आराम से चल रहा है, देख पा रहे हैं। तो ये काम आप भी घर पे आसानी से कर सकते हैं। अगर पंखा आपका ख़राब हो, स्लो हो या फिर उसमें आवाज़ आने लग जाए, तो आप पहले ये कैपेसिटर चेंज करके चेक कर लें। अगर नहीं होता कैपेसिटर से, तभी आप मैकेनिक को बुला के इसको ठीक कराएं, वरना तो आप ऐसे ही ठीक कर लें। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे ही वीडियोज़ दोस्तों लाता रहूँगा। जल्द मिलता हूँ किसी ऐसी नई वीडियो में, तब तक जय हिंद।